अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं हाफिज़ दानिश अली और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल ख्वाबों की ताबीर। उम्मीद करता हूं सभी खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआओं को, दिली मुकासिद को पूरा फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला आपकी मुश्किलात को आसान फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम बात करेंगे ख्वाब में गंदे पानी को देखने या गंदे पानी को पीने के हवाले से। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और इनकी मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं जो आगे चलकर हम इस वीडियो में बयान करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपके पास बआसानी पहुँच सके। तो गुफ्तगू शुरू करते हैं। ख्वाब में गंदा पानी देखना नफसानी ख्वाहिश और बुरी सोहबत, बुरे माहौल में रहने और किसी गैर शरी काम में मुब्तला होने की अलामत है। ख्वाब में गंदा पानी पीना बीमार होने और परेशानी की अलामत और दलील है। ख्वाब में गंदे पानी से नहाना, गुसल करना, बीमार होने, मुसीबत में फंसने, तकलीफ व रंज और गम में मुब्तला होने की अलामत है। ख्वाब में साफ पानी से नहाना, साफ पानी से गुसल करना, रंज व गम से निजात पाने, बीमारी से शिफा याब होने की दलील है। ख्वाब में जारी पानी यानी बहता हुआ पानी देखना, जिस काम के करने का बंदा इरादा करेगा वो काम भी पूरा होगा और उस काम का अंजाम भी अच्छा होगा। ख्वाब में काला पानी देखना, ख्वाब में ख्वाब देखने वाले ने देखा कि पानी का रंग काला है तो ऐसा ख्वाब देखने वाले को सदका करना चाहिए, खैरात करनी चाहिए, क्योंकि इसकी ताबीर बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, गुमराही की अलामत है, बुरे कामों में फंसने की दलील है जो कि इंसान के लिए बिल्कुल हलाकत का बाइस है। उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जाते हुए वीडियो को लाइक कर दें, कॉमेंट कर दें और सदका जारी समझ के वीडियो को शेयर भी कर दें। अगर आप हमसे ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम हासिल करना चाहते हैं, नाज़रा कुरान पढ़ना चाहते हैं, तर्जमा व तफसीर पढ़ना चाहते हैं, ख़ुद पढ़ना चाहते हैं या अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप नंबर मौजूद है, आप रابطہ कर सकते हैं। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। अल्लाह तबारक व तआला हमें तमाम जहाँ की खुशियाँ अता फरमाई। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।